ਖੇਰਾ ਸਾਹਿਬ ਆ ਕਰੋ ਅਮਨ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਲਾ ਲੈਣਾ ਜੀ ਕੱਲ ਨੂੰ ਕਰ ਲਿਓ ਕਿੰਨਾ ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਇਸ਼ੂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਲਿਸਟਡ ਹੈ ਅਮਨ ਜੀ ਬੋਲੋ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਬੋਲਣ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋਗੇ ਸ਼੍ਰੀਮਾਨ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਸ਼੍ਰੀਮਾਨ ਜੀ ਮੈਂ ਪ੍ਰਸਤਾਵ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਰਾਜਪਾਲ ਜੀ ਨੂੰ ਹੇਠ ਲਿਖੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਮਾਣ ਪੱਤਰ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਕਿ ਇਸ ਸਮਾਗਮ ਵਿੱਚ ਇਕੱਤਰ ਹੋਏ ਇਸ ਸਦਨ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਰਾਜਪਾਲ ਜੀ ਦੇ ਉਸ ਭਾਸ਼ਣ ਲਈ ਅਤ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਨ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 21 ਮਾਰਚ 2022 ਨੂੰ ਸਦਨ ਵਿੱਚ ਦੇਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕੀਤੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਸ਼੍ਰੀ ਜੈਕਿਸ਼ਨ ਸਿੰਘ MLA ਮਤੇ ਦੀ ਪ੍ਰੋੜਤਾ ਕਰਨਗੇ ਮੈਂ ਉਪਰੋਕਤ ਮਤੇ ਦੀ ਪ੍ਰੋੜਤਾ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਜੀ ਅਮਨ ਜੀ ਪ੍ਰਸਤਾਵ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਰਾਜਪਾਲ ਜੀ ਨੂੰ ਹੇਠ ਲਿਖੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਮਾਣ ਪੱਤਰ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਕਿ ਇਸ ਸਮਾਗਮ ਵਿੱਚ ਇਕੱਤਰ ਹੋਏ ਇਸ ਸਦਨ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਰਾਜਪਾਲ ਜੀ ਦੇ ਉਸ ਭਾਸ਼ਣ ਲਈ ਅਤਿ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਨ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 21 ਮਾਰਚ 2022 ਨੂੰ ਸਦਨ ਵਿੱਚ ਦੇਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕੀਤੀ ਸ਼੍ਰੀ ਅਮਨ ਅਰੋੜਾ ਜੀ MLA ਸ਼੍ਰੀ ਜੈਕਿਸ਼ਨ ਸਿੰਘ MLA ਅਮਨ ਅਰੋੜਾ ਜੀ ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਸਰ 2 ਮਿੰਟ ਬੋਲ ਮੈਂ ਆਪ ਜੀ ਇੱਕ ਖਹਿਰਾ ਸਾਹਿਬ ਬਹਿ ਜਾਓ 10 ਮਿੰਟ MLA ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਅਮਨ ਜੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਜੀ ਜੀਰੋ ਤੁਸੀਂ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਧ ਟਾਈਮ ਦੇ ਦਾਂਗੇ ਚਲੋ ਹੁਣ ਸੁਣ ਲਓ ਆਪਾਂ 1 ਮਿੰਟ ਦੀ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਹੁਣ ਸੁਣ ਲਓ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਮਾਣਯੋਗ ਆਜ਼ਾਦ ਮੈਂਬਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 3 ਮਿੰਟ ਬਹੁਜਨ ਸਮਾਜ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ 3 ਮਿੰਟ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ 6 ਮਿੰਟ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ 9 ਮਿੰਟ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ 55 ਮਿੰਟ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ 55 ਮਿੰਟ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ ਮਿਸਯੂਜ਼ ਕਰ ਇੰਡੀਅਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ 55 ਮਿੰਟ ਤੁਸੀਂ 55 ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰੋ ਸਾਰੀਆਂ ਸੁਣਾਂਗੇ ਇਸ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੋਣਗੀਆਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਲਈ 4 ਘੰਟੇ 43 ਮਿੰਟ ਇਹ ਮੈਂਬਰ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਤੇ ਪ੍ਰੋਪੋਰਸ਼ਨਲ ਹੈ ਨਾਰੇ ਰਿਕਾਰਡ ਨਾ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਮਾਣਯੋਗ ਮੈਂਬਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੂੰ ਟ੍ਰੈਜਰੀ ਬੈਂਚਿਸ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਬੈਠ ਜਾਣ ਬੈਠ ਜਾਓ ਔਰ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਹੈ ਮੈਂ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਲੀਡਰ ਆਫ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਵੀ ਆਪਣੀ ਆਪਣੇ ਸੀਟਾਂ ਤੇ ਜਾਣ ਤੇ ਆਪਾਂ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਤੁਸੀਂ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਲਾਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਤੇ ਬੋਲੋ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਅਨਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਤੇ ਬੋਲੋ ਤੁਸੀਂ ਨਸ਼ੇ ਤੇ ਬੋਲੋ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੱਧ ਸਮਾਂ ਦੇਵਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ ਵੀ
श्रीमान अमन अरोड़ा जी। स्पीकर साहब मेरी बेनती है लॉ एंड ऑर्डर भी डिस्कशन होगा, गवर्नर रेस्ट में बैठ जाओ, 5 मिनट बैठो, सारी क्लैरिटी हो जाएगी, प्लीज बैठो सही, ए छड़ के ना जाओ, मजा नहीं आना है। गल ता बाजवा साहब सामने बाजवा साहब सामने मत्थे गल करन दा मजा आउंदा है, थोड़ी पिठ पिछे आना नहीं हैगा। बाजवा साहब एक मिनट, चबियो साहब सर इस तरह की लॉ एंड ऑर्डर दे उपर भी डिस्कशन हो जूगी, आमने सामने बह के स्वाद आऊगा डिस्कशन कर दा, पिठ पिछे जान कर, एक मिनट बोल लैन दो एक मिनट बह के ना बोल लैन दो एक मिनट मैं सारे एक मिनट जी तुसी थोड़ा थोड़े लॉ एंड ऑर्डर दा इशू है, लॉ एंड ऑर्डर दा इशू है, आप बह के डिस्कशन करदे आ, मैं कहना तुसी काइंडली बैठो, पहला एक मिनट मैनू बोल देंगे, बैठो एक मिनट तुसी बैठो, बोल लैन दो यार, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਬੋਲਣ ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਹੈਗਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰੀ 'ਚ ਸਵਾਦ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਹੈਗਾ ਬੋਲਣ ਦਾ, ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਹੈਗਾ, ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਯਾਰ ਹੁਣ ਭੱਜਿਓ ਨਾ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਭੱਜਿਓ ਨਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਸਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਧੂ ਟਾਈਮ ਮਿਲੇਗਾ, ਸਰ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਕਰਾਉਣਾ, ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਦੇਣਾ ਟਾਈਮ, ਕਿ ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੈਠਾ ਇੱਥੇ ਆਰਡਰ ਤੇ ਬੋਲ ਲੈਨੇ ਆ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਸੀਟਾਂ ਤੇ ਚੱਲੋ ਸੀਟਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਦੇਣਾ ਟਾਈਮ, ਸੀਟਾਂ ਤੇ ਚੱਲੋ ਸਰ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣ ਨਾ ਦਿਓ ਸਰ, ਸੀਟਾਂ ਤੇ ਬੈਠੋ ਸਰ, ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਇਹ ਬਾਹਰ ਕੱਢਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮਾਰਸ਼ਲ, ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਰੋਕ ਕੇ ਰੱਖਣਾ, ਸਰ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਸਰ, ਸਾਹਮਣੇ ਮੱਥੇ ਕਰਾਂਗੇ, ਕੀ ਬੈਠੋ ਸੀਟਾਂ ਤੇ, ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦਿੰਦਾ ਜੀ, ਬੈਠੋ ਹੁਣੇ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੋ ਨਾ ਰਾਜਾ ਜੀ, ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਹੈ ਜੀ, ਬੈਠੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦਿੰਦਾ ਮੈਂ, ਯਾਦ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਜੇ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਬੈਠੋ ਫਿਰ ਕਰੋ ਡਿਸਕਸ਼ਨ, ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੋ ਨਾ ਸਰ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਕੋ ਉਹਨਾਂ ਟਾਈਮ ਮਿਲੇਗਾ, ਬੈਠੋ ਸਰ, ਮਾਰਸ਼ਲਸ ਨੂੰ ਆਰਡਰ ਕਰੋ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣ ਨਾ ਦੇਣ ਸਰ, ਸਰ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੋ, ਫਿਰ ਟਾਈਮ ਕੋ ਵੇਸਟ ਕਰਦੇ ਆਪਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੋ, ਜੇ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਬੈਠੋ ਰਾਜਾ ਜੀ, ਬੈਠੋ ਰਾਜਾ ਜੀ, ਬੈਠੋ, ਟਾਈਮ ਦੇ ਰਹੇ ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ, ਟਾਈਮ ਦੇ ਰਹੇ, ਕੋਈ ਇੱਕ ਮੈਡਮ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਾ ਰਹੇ, ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣ ਐ ਪਿੱਠ ਦਿਖਾ ਕੇ ਨਾ ਜਾਇਓ, ਬੈਠੋ ਤੁਸੀਂ, ਆਪਾਂ 5 ਮਿੰਟ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰ ਲਈਏ, ਬੈਠੋ ਵੀਰ, ਮਾਰਿਓ ਬਾਜਵਾ ਜੀ, ਐ ਨਾ ਕਰੋ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠ ਲਓਗੇ ਤੇ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਚੱਲ ਜੇਗੀ, ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਰੰਧਾਵਾ ਸਾਹਿਬ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਰੰਧਾਵਾ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੋ, ਰੰਧਾਵਾ ਸਾਹਿਬ ਜੇ ਆਪਾਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਬੈਠੋ ਨਾ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਰੰਧਾਵਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਡਿਪਟੀ ਸੀਐਮ ਰੰਧਾਵਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਡਿਪਟੀ ਸੀਐਮ ਤੇ ਹੋਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਬਹਿ ਤਾਂ ਜਾਓ, ਐ ਕਿਉਂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਚੱਬੇਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਠੀਕ ਕਰਦਾ, ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹੋ, ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਂ ਮਾਣਯੋਗ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਜੀ, ਮਾਣਯੋਗ ਮੈਂਬਰ ਸਾਹਿਬ ਅਮਨ ਜੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਹਾਊਸ ਦੇ ਸਨਮਾਨਯੋਗ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਸਦਨ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਦਾ ਦੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਉਹਦਾ ਹੱਲ ਕੱਢਣ ਵਾਸਤੇ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇ ਮਾਣਯੋਗ ਮੈਂਬਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਸੀਟਾਂ 'ਤੇ ਬੈਠੋਗੇ ਤਾਂ ਗੱਲ ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਹੋਏਗੀ, ਅਤੇ ਖਬਰਾਂ ਜੀਰੋ ਆਵਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਹੋਰ ਹੀ ਪਾਸੇ ਪੁੱਤਰ ਗਏ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ, ਹੁਣ ਅਗਲੀ ਆਈਟਮ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਹੁਣ ਕੱਲ੍ਹ ਮਿਲੇਗਾ, ਹੁਣ ਅਗਲੀ ਆਈਟਮ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਜੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ, ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਬੇਲੋੜੀ ਹੈ ਬੇਲੋੜਾ ਰੌਲਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਜੀ ਬੋਲੋ, ਤੁਸੀਂ ਸੀਟ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਬੋਲੋ, ਸਾਰੇ ਸੁਣ ਲੈਣਗੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਂ ਸਪੀਕਰ ਔਨ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਬੈਠੋ ਸਹੀ, ਲੋਕ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨੇ, ਪੰਜਾਬ ਸਾਰੇ ਮੈਂਬਰ ਸਭਾ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ, ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ। ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ, ਸਾਰੇ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਸਰ, ਸਾਰੀਆਂ ਸਮੂਹ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਵੱਲੋਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਮੇਰੀ, ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਮਸਲਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਭਾਵੇਂ ਕੱਲ੍ਹ ਹੀ ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਦੇ ਦਿਉ, ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਕਿ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਏਅਰਮਾਰਕ ਕਰਦਾ, ਵੀ ਆਰ ਵੇਸਟਡ ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਦੈਨ ਦਿਸ, ਇਹ ਸਾਡੀ ਤੇ ਜ਼ੀਰੋ ਆਰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵਾਪਸ ਪਹਿਲੇ ਦੇਣੀ ਮੌਕੇ, ਇਹ ਆਪਣੀ ਰੋਜ਼
अपनी मीटिंग होनी है बीएससी दे विच बड़ा कुछ डिसाइड किया जा सकता है क्यों तुसी डिस्कशन नू रोक के की पंजाब दे लोकां नाल कोई इंसाफ कर रहे हैं। मैं भी इत्थे, तुसी भी इत्थे, स्पीकर साहब तुसी काइंडली बैठो, स्पीकर साहब एक मिनट काइंडली बैठो, बाजवाजी दी गल सुनो। स्पीकर साहब मेरी इको गुजारिश है, प्लीज एक जीरो आर रिस्टोर करो, एक ये जड़ी चंगी प्रथा पाई, असी यू आर द स्पीकर, असी तुहानू एज द कस्टोडियन ऑफ द हाउस वेखने, प्लीज तुसी एक मैनू पता एक जमात ना तुलक रख दे, उन्हां वल ध्यान घट करो, तुसी साडे वल ज्यादा, मेरी गुजारिश यह है जस्ट गिव अस हाफ एन आवर, दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट इशू सर, डोंट रिडिक्यूल दिस इशू, जिथे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट सेज माय लाइफ इज इन डेंजर, मेरी अपनी जान जेड़ी खतरे दे विच है, ही हैज टू गिव अ स्टेटमेंट, दैट डिस्कशन हैज टू टेक प्लेस, देयर इज नोबडी सेफ इन दिस, सानू कोई टाइम ते ईयर मार्क कर दो, ओके यार उन्हां टाइम ते दे लैन दो, सानू टाइम दे दो कि इन्ने मिनट तुहानू दित्ते गल मुक जांदी, आपां कम शुरू करिए जी, उसे चो ही दे दो, उसे चो ही थोड़ा टाइम कट लो, तो 14 घंटा दे दो, 20 मिनट दे दो, चलो लेट अस हैव सम काइंड ऑफ डिस्कशन, आज तुहाडा एक घंटा पूरा 60 मिनट तुहाडे कोल ने, तुसी ओ ते गवर्नर्स एड्रेस से, दैट इज पार्ट ऑफ द गवर्नर्स, गवर्नर केड़ा उड़ीसा दे ने जी, ओ भी पंजाब दे गवर्नर से, पंजाब दे इशू ने, तुसी बाजवा साहब तुसी ते एदे तजुर्बेकार हो, तुसी ते एक लाइन दे सारी गल कह सकदे हो, मैं मेरी सुनो ते सही, एक मिनट कल 12 बजे तक तुहानू मानयोग मुख्यमंत्री साहब जवाब देणगे, बिल्कुल जवाब दे देणगे, बट डिस्कशन ते दो ना, ओ डिस्कशन बैठो फिर, नहीं सानू थोड़ा जा, गिव अस सम टाइम, तुसी बैठो ना, मेरी बेनती, मेरी बेनती, तुसी स्पीकर साहब, आपा मानयोग मेरी हाथ जोड़ के ए पंजाब दे लोकां वास्ते अपील है, हां जी ओना दी आपा समस्याओं नू डिस्कस करना है, क्यों आपा टाइम वेस्ट कर लगे हैं, तुसी बैठ जाओ ना, नॉट विलिंग, तुसी काइंडली बैठ जाओ, मैं बेनती करता कि आप डिस्कशन करिए, तुसी जवाब दोगे, अपोजिशन एक इंपॉर्टेंट अंग है लोकतंत्र का, तुसी काइंडली बैठो, तुसी सवाल उठाओ, इतरों जवाब आउणगे, इतरों सवाल उठणगे, तुसी जवाब दो, लेकिन वैले च खड़के तो कुछ नहीं होना, जो कुछ भी बिना परमिशन, चेयर दी परमिशन तो बिना बोलिया जा रहा, रिकॉर्ड ना किया जाए, मैं हुण डिस्कशन शुरू करवाउण जा रहा हां, मानयोग अमन अरोड़ा जी, स्पीकर साहब बैठो जी, खैर साहब बैठो बैठो, ऐ ना करो हुण, जायो ना जी, प्लीज जायो ना, ऐ ना करो, ऐ ना सर, आमने सामने मजा आउणा है, सर जिथे असी जिथे बैठो, रंधावा साहब मेरी बेनती है, तुसी बैठो, गल तां सुन लो, टाइम भी देवांगे, एक घंटा टाइम है तुहाडे कोले, तुहानूं दित्ता होया, ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੋ, ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਡੇਢ ਘੰਟਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ, ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ, ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਟਾਈਮ ਵੇਸਟ ਕਰਨਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ, ਪਰ ਕਾਈਂਡਲੀ ਬੈਠੋ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਸਦਨ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮਾਣਯੋਗ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੂੰ के पंजाब दे लोकां दीयां समस्यावां नू हल करन लई, सर लॉ एंड ऑर्डर दी करनी है, सर मैं भी लॉ एंड ऑर्डर, प्लीज बैठ जाओ, ही स्पीकिंग ऑन लॉ एंड ऑर्डर, हाथ बांधो, बैठ जाओ, ऐ ना करो, मजा, स्पीकर साहब, स्पीकर साहब, ओ यार ना जाओ यार, पिट्ठ दिखा के ना जाओ, मैं बेनती करदा सदन दे मानयोग मैंबरां नूं के शांति बना के रखण, मानयोग मैंबर श्री अमन अरोड़ा जी बहस आरंभ कर रहे ने,
बिल्कुल डिस्कशन टाइम देवांगे, दे रहे हैं टाइम तुहानू, टाइम दे बैठो, कहता दिते तुसी बैठो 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 भैन जी बैठो बैठो जी, ऐ तो थोड़ी गैर हाजिरी च बोलन का मजा ही नहीं आना जी, सीधे मत्थे गल ठीक रहिंदी है। स्पीकर साहब तुहाडा बहुत बहुत दिल दी गहराइया चो धन्नवाद है कि तुसीं अज मैनू इस नवी सरकार दे जिहड़े कि बदलाव के नाम के उपर बहुत वड्डा मैंडेट लैके आई है और पहले गवर्नर एड्रैस के उपर बोलन का मौका दिता है। स्पीकर साहब मैनू इस गल का भी माण और खुशी है कि हुण तक बेसिकली यह अपना बहुतियां दा कुछ साथी जिहड़े आपां लोग पहलां भी जित के आया, यह छेवां गवर्नर एड्रैस है जी मेरा जाती तौर पर, और हुण तक दे पहले पंज गवर्नर एड्रैसेज वह मैं नाल लेके भी आया और मैनू इस गल की खुशी है कि हुण तक पंजां सालां दे विच गवर्नर एड्रैस सरकार लिख के दे दिंदी सीगी, गवर्नर साहब बोल जांदे सीगे, उस दिन उहदे उपर ही अगले दिन डिस्कशन हुंदी सीगी, ते मुड़ के एक सिर्फ एक फॉरमैलिटी जी हुंदी सीगी, ते जदों तक अगले साल की गल आउंदी सीगी जदों डिस्कशन होनी हुंदी सीगी ते उहदे उपर कोई अकाउंटेबिलिटी फिक्स नहीं हुंदी सीगी वी असीं की कीता की नहीं कीता हैगा। एक साल गवर्नर साहब तो बुला दिता जांदा सीगा ते उहदा कोई अकाउंटेबिलिटी की कीता नहीं कीता, अगले साल सरकारां ने जिहड़ियां नवें इशूज फड़ लैंदे सी पुराने छड़ दिंदियां सीगियां। सर हुण क्योंकि तीन महीने का गैप विच पै गया, मैनू इस गल की भी खुशी है और संतुष्टि है कि जो साडी सरकार भगवंत मान जी की सरकार ने अज तो तकरीबन तीन महीने पहला कहा सीगा और इस गवर्नर एड्रैस दे विच दर्ज है, इहदे विचों बहुत गिणती चीज़ां ने जिहड़ियां ਉਹ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਪੂਰਾ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਅਤੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਤਿੰਨ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤੇ ਵਾਅਦੇ ਨੇ ਉਹ ਪੂਰੇ ਕੀਤੇ ਜਾ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਸਰ ਮੈਂ ਜੇ ਪੁਆਇੰਟ ਵਾਈਜ਼ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂ, ਸਰ ਇਸ ਗਵਰਨਰ ਐਡਰੈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਵਾਅਦਾ ਸੀ ਜਿਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਏ ਸੀਗੇ ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਮੈਂਡੇਟ ਦਿੱਤਾ, ਉਹ ਸੀਗਾ ਜ਼ੀਰੋ ਟੋਲਰੈਂਸ ਟੁਵਰਡਸ ਕਰਪਸ਼ਨ। और मैनू आम आदमी पार्टी का सिपाही होने के नाते ये माण और खुशी महसूस होंगी है कि अज पहले दिल्ली के अरविंद केजरीवाल जी की सरकार 2015 तो हुण पंजाब दे विच भगवंत मान जी की सरकार दे करप्शन दे दे, दे, दे खिलाफ एजेंडे की अज पूरी दुनिया के चर्चा हो रही है। सर इस तो पहला पंजाब ने देखा कि आपो आपदे जिहड़े लीडर होंदे सीगे इन्हां दे उह डाका मगरों वजदा सीगा, पहला क्लीन चिट्टा कढ के फड़ा दित्तियां जांदियां सीगियां, ते इह सरकार ने चाहे कोई बगाना सियासी लीडर होवे, चाहे कोई अपना होवे, चाहे कोई भ्रिष्ट अधिकारी होवे, उपर तो लैके थले तक छोटे तो लैके वड्डे तक हरेक दे खिलाफ सख्त कार्रवाई की है। तो अज जे कोई करप्शन करन दी सोचदा भी है तो उहनू कांबा छिड़ जांदा। इह मैं समझदा कि साडी सरकार की सब तो वड्डी प्राप्ति इन्हां तीन महीनों के। इसे तरीके दे नाल सर आम आदमी पार्टी का सब तो वड्डा एजेंडा हैल्थ और एजुकेशन सिस्टम, हैल्थ दे विच सरकार ने प्रोमिस किया सीगा कि असी 16,000 मुहल्ला क्लीनिक ने जिहड़े पिंडां दे वार्डां दे विच शुरू करांगे, ते मैनूं इह दसदे होए खुशी हो रही है कि फर्स्ट फेज दे विच 75 दे उपर काम है जिहड़ा वह शुरू हो चुक्या, जगह की आइडेंटिफिकेशन हो चुकी, तो वह प्रोसैस जल्दी ही पूरा हो जाएगा। सर ये नाल ही रोड कैजुअलिटी जदों हो जांदियां ने, नॉर्मली देखिया है कि कैजुअलिटी होगी चकते नहीं है लोग जिहदा एक्सीडेंट होया हुंदा है। दिल्ली सरकार ने एक फरिश्ते स्कीम शुरू की सीगी ते वह भी साडी सरकार कमिटेड है कि वह स्कीम भी इत्थे उस तो ही बल्कि इनफैक्ट बैटर स्कीम है जिहड़ी वह पंजाब दे विच लागू की जाएगी। सर इसे तरीके दे नाल एजुकेशन मैं समझदा कि सब तो वड्डा सरमाया जिहड़ा वह एजुकेशन हुंदा और सरकार कमिटेड है इस गल दे विच और उहदे उपर वड्डे पद्धर दे उपर हुण मीथेयर जी साडे एजुकेशन मिनिस्टर साहब दस के गए ने कि जिहड़ियां खाली पोस्टां ने उहनां नूं भरन दा प्रोसैस है जिहड़ा वह अंडर वे है। रेगुलराइजेशन जिहड़ी टीचर्स दी हैगी उहनां दे उपर भी कम चल रहा है और सब तो खास तौर पर गल जिहड़े टीचर्स एक्सेल करदे ने चंगे टीचर्स ने उहनां नूं अब्रॉड तो ट्रेनिंग दवाउण दे लई सरकार पाबंद है और उहदे उपर कम है जिहड़ा
वह भी सरकार वालों चल रहे और एक ट्रांसफर पॉलिसी है जी ऑनलाइन ट्रांसपेरेंट ऑनलाइन पॉलिसी है जी चल रही और 100% जिहड़ियां ट्रांसफर ने वो मुताबक होनी ने और खास तौर पर जेडे टीचर्स ने उन्होंने फैमिली मैंबर्स के लिए मैडिकल कैशलैस मैडिकल फैसिलिटीज ने जिहड़ियां प्रोविजन सरकार ने कमिट की है तो वह भी प्रोसैस है जोड़ा वह अंडरवे है। सर इस तरीके सरकार ने इलैक्शन तो पहला पार्टी ने वादा किया खुद श्री अरविंद केजरीवाल जी इतने आए थे उन्होंने वादा किया मान साहब ने गरंटी दी सी कि 300 यूनिट बिजली है जी पर मंथ वह हर घर में दी जाएगी जिदे तहत 80% हाउस होल्ड ने जोड़े उन्होंने बेनीफिट होएगा तो सरकार ऑलरेडी मान साहब अनाउंस कर चुके हैं कि वह 1 जुलाई तो हर घर में दी जाएगी जिदे 80% घर फायदा जोड़ा वो होएगा। सर जेड़े लोगों के पिछले सरकार माड़ी और गलत पॉलिसीज़ की वजह करके वड़े वड़े बिल बकाया पाए थे उन्होंने जेड़े डिसकनैक्शन हो चुके थे उन्होंने रिज्यूम ऑलरेडी किया जा चुक है। सर इस तरीके सरकार साड़ी पार्टी ने वादा किया और सरकार ने कमिटमेंट की है इस गवर्नर एड्रैस के आने वाले 2-3 साल 100% 24 आवर सप्लाई है जोड़ा वह पंजाब दे विच हो जाएगा उसके लिए थोड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेडेशन की जरूरत है सरकार वो उपर वे पद्धर के उपर काम है जोड़ा वो कर रही है। सर एग्रीकल्चर खेतीबाड़ी किसान रीढ़ की हड्डी है पंजाब की इकोनमी की और मैं समझना कि हुण तक किसानों तो गुमराह करके वोटा तो लिया जा रही पर किसानी लाहेवंद धंधा किमें बना है उसनों फसली चक्कर के किमें कढ़ना है ये बारी और पानी किमें बचा ये बारी भगवंत मान जी की सरकार ने पहली बारी कमाल दे इनिशिएटिव लिते ने बहुत वड्डे बोल्ड स्टैप्स लए ने जिदे तहत DSR यानी कि सीधी बिजाई नू डायरेक्ट सीडिंग ऑफ राइस दे विच 1500 रुपए प्रति एकड़ देने का इनसेंटिव देने का वादा जिहड़ा वो कीता है और दिता जा रहा है। इस तरीके दे नाल डाइवर्सीफिकेशन MSP मूंगी ते सर मूंगी ते पहली बारी दी जा रही है ताकि किसान फसली चक्कर दे विचों निकल के मूंगी और बाकी फसलों के वल वधे। इस तरीके दे नाल सर गुलाबी सुंडी दे कारण किसानों नू बहुत वड्डा नुकसान होया सीगा 101 करोड़ का कॉम्पनसेशन है जिहड़ा वो सरकार ने अनाउंस किया और दिता गया है। सर इस तरीके दे नाल मैडिकल एजुकेशन मैं समझदा कि हैल्थ और एजुकेशन दे सैक्टर दे विच मैडिकल एजुकेशन मेजर रोल अदा कर दिया है और ये तहत मस्तौना साहब विखे भगवंत मान जी ने खुद आप मैडिकल कॉलेज की शुरुआत करने की अनाउंसमेंट है जी की और ये प्रोसैस है वो इनिशिएट हो चुके है सरकार दे विचार ने ये उपर काम है जो शुरू कर दिता है। सर इस तरीके एम्प्लॉयमेंट जॉब क्रिएशन ने जिहड़ियां वह पहली बार मान साहब ने कहा सीगा कि सब तो पहला काम है जो उन्होंने सरकार दे विच नौजवानों नू नौकरियां देने का होएगा तो मैनू ये दसते हुए माण महसूस हो रहा है कि पहली ही कैबिनेट मीटिंग दे विच जिहड़ा इस गवर्नर एड्रैस दे विच वादा किया गया सीगा 25,000 तो भी वध नौकरियां दी नोटिफिकेशन है जिहड़ी वो हो चुकी है और काम उहदे उपर जंगी पद्धर दे उपर चल रहा है। सर इंडस्ट्री या बिजनेस कम्युनिटी मैं समझता कि किसी भी इकोनमी की रीढ़ की हड्डी होंगे ने और इस गवर्नर एड्रैस दे विच साड़ी सरकार ने यह फैसला किया है कमिट किया है कि आने वाले 5 साल दे विच किसी भी तरह का कोई नवा टैक्स है जिहड़ा वो नहीं लाया जाएगा। स्पैशल कमीशन है जिहड़ा वो बिजनेस कम्यूनिटी के लिए वो बनाया जाएगा और जिदे विच बिजनेस कम्यूनिटी के लोग ही मैंबर होंगे ताकि उ अपने इशूज ने जोड़े प्रॉब्लम ने वो दस सकन तो उ हल है जोड़ा वह सरकार सुझा दे सकन तो उन्होंने मुताबिक ही पॉलिसीज ने जिड़िया वो बन गया और इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर की अपग्रेडेशन की गल भी सरकार वे पद्धर के उपर ये कमिट किया तो वो उपर काम है जोड़ा वो चल रहा है। सर इस तरीके जिहड़ियां बेसिक सर्विसिज डिलीवरी ने आम लोग जेडे छोटे छोटे कामों पिछे दफ्तर के खज्जल खुआर होंदे रहिंदे ने और भ्रिष्टाचार का शिकार होंदे ने सर उस रेड टेपिज़म नू लाल फीताशाही नू खत्म करन दे लई
सरकार वालों बहुत आप भी 5 साल जो इधर से आप भी इशू रेज करते रहे कि आटा दाल के स्पी बाकी दा, बाकी सर्विस के बहुत व्डे पद्धर के उपर खजल खुआरी होंगी है। आटा दाल के भी बहुत तरीके त्रुटियां ने जिन्हों सरकार ने फैसला किया कि राशन है जोड़ा वो डोर स्टैप डिलीवरी है वो वो आने वाले समय के शुरू की जाएगी तो यह प्रोसैस है वो अंडरवे है और यह जल्दी ही लोगों फैसिलिटी है जी उन्होंने घर बैठे दी जाएगी। सर शहीद जोड़े फौजी ने उन्होंने उन्होंने परिवारों दिल्ली की तर्ज के उपर मान साहब की सरकार ने फैसला किया कि एक्स ग्रेशिया ग्रांट है जी जिन्हों पाने के लिए पिछलिया सरकार परिवार जोड़े कि ऑलरेडी अपना जी गवा चुके थे उन्होंने धक्के खाने पैंदे सीगे घर बैठे 1 करोड़ रुपए की एक्स ग्रेशिया ग्रांट है जी भगवंत मान जी की सरकार वालों देने का फैसला जोड़ा वो किया गया। सर इस तरीके ट्रांसपोर्ट माफिया लंबे समय तो पोलिटिकल पैटर्नेज के नाल ये चलता है ये वड्डे पद्धर के उपर शुरुआत है जिहड़ी वो हो चुकी है और मैनू यह दसदे हुए खुशी महसूस हो रही है कि अज तो तकरीबन हफ्ता पहला श्री अरविंद केजरीवाल जी दिल्ली तो आए भगवंत मान जी इन्होंने जो ट्रांसपोर्ट वड्डे घराने दी गड्डियां और तकरीबन 3500, 4000, 5000 दिल्ली एयरपोर्ट तक लिया जाता सीगा ओनू उहदे नथ पाउण दे लई PRTC वालों पंजाब सरकार वालों अमृतसर लुधियाना जलंधर इन्हां शहरां तो दिल्ली एयरपोर्ट नू बस सर्विस है जिहड़ी उह शुरू की गई है जिहदे विच किराया 3500, 4000 या 5000 नहीं महज 1100 तो लैके 1300 रुपए तक है जिहड़ा फिक्स किया गया जिहदे नाल वड्डी राहत है जिहड़ी उह मिलेगी पंजाब दे लोकां नू। और पाणी सर पवन गुरु पाणी पिता माता धरत माता पंजाब 5 आबां की धरती है पर बदकिस्मती दे नाल हर साल पंजाब का पानी तकरीबन 1.5 मीटर के करीब वो नीचे जा रहा है तो इस नू बचाउण दे लई नहीं रिपोर्ट मुताबिक सेंट्रल गवर्नमेंट की रिपोर्ट मुताबिक आने वाले 15-20 सालों के पंजाब रेगिस्तान बन जाएगा तो उन्हों उस पानी नू बचाउण दे लई इनसेंटिव जिहड़ा दिता जा रहा है DSR के लिए 1500 रुपए पर एकड़ वह सरकार वालों इनीशिएट किया गया। और सब तो वड्डी गल सर इकोनमी क्योंकि इकोनमी किसी भी चीज़ की ड्राइविंग फोर्स है जी इकोनमी होंगी है और मैनू ये दसते हुए खुशी हो रही है कि पहली बारी पंजाब दे विच 70 सालों के इतिहास के हो रहा है कि लोगों तो जाके उन्होंने सुझाव लैके उन्होंने मुश्किलां पुछ के उहदे मुताबक हल है जिहड़ा वह किया जाए तो जनता बजट है जिहड़ा वो पहली बारी पंजाब दे विच इस विधानसभा दे विच आम आदमी पार्टी दे वित्त मंत्री साहब वालों पेश किया जाएगा। और सर हालात इन्ने माड़े हो चुके सीगे पिछले सरकारां दे समय दौरान कि 3 लाख करोड़ का कर्जा पंजाब सरकार सिर है जिहड़े बोर्ड्स और कारपोरेशन ने उन्हां दा कोई हिसाब किताब ही नहीं हैगा किन्ना क्योंकि वह बजट दे विच आउंदे नहीं हैगे। इस तरीके दे नाल सर RBI की जिहड़ी स्टेट फाइनेंसिस की रिपोर्ट है डेट टू GSDP रेशो है जिहड़ी सर 42.5 हुण तक हो चुकी है पिछलियां सरकारां दी वजह करके जिहनू जिहड़ा कि हाईएस्ट है आफ्टर J&K अरुणाचल और नागालैंड तो बाद। सर मैं कई इशूज़ होर ने जिहड़े जिन्हें साडी पार्टी ने इलैक्शन तो पहला वादे कीता सीगा ते इस गवर्नर एड्रैस तो भी मैं समझदा कि वध के काम है जिहड़ा हो रहा है। पिछले समय दे विच लोगों के बड़ा गुस्सा सीगा कि जिहड़े XMLAs ने उन्हां दीआं मल्टीपल पेंशनस ने इहदे वास्ते भी सरकार ने फैसला लिया गवर्नर साहब कोल भेजिया चलो गवर्नर साहब ने किन्ना कारना करके बेस्ट नोन टू हिम वो वापस किया इहदे लई सरकार वचनबद्ध है। सर लैंड माफिया लंबे समय तो जिहड़े इलीगल इनक्रोचमेंट्स हुंदियां रहियां पोलिटिकल पैटर्नेज दे नाल ब्यूरोक्रेटिक पैटर्नेज दे नाल मैनू खुशी हुंदी है और मैं मुबारकबाद दिंदा मान साहब नूं कुलदीप सिंह धालीवाल नूं कि उन्हां ने तकरीबन 1.5 महीने के वक्फे के 6000 तो भी वध एकड़ ने जिहड़े वो इलीगल इनक्रोचमेंट्स तो वो छड़ा लए ने। और इसी तरीके नाल सर पंजाबी मां बोली इहदे पहली बारी हो रहा है कि 50% रिजर्व 50% मार्क्स ने जिहड़े वो पंजाबी भाषा के कंपलसरी किए गए ने जे
पंजाब दे विच तुसीं नौकरी लैनी है। सर यह इनिशिएटिव ने जिहड़े साडी सरकार ने लए ने, इतिहासिक इनिशिएटिव ने। ढाई तीन महीनों के मैं समझदा कि जो कई सालों के नहीं होया वो इन्हां ढाई तीन महीनों के होया। सर हुण मेरे बहुत ही सत्कारयोग सारे ऑपोजिशन के साथी गल कर रहे थे लॉ एंड ऑर्डर की। सर ये कोई शक नहीं, मैं बाजवा साहब की गल 100% सहमत हाँ कि जे जान है तो जहान है, लॉ एंड ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट इशू है, तो उपर डिस्कशन है जी वो होनी चाहिए है। पर सर मैं ये मैं कोई ये नहीं कहता है कि तोड़ा जोड़ा सवाल है या तोड़ा कंसर्न है वह गलत है, पर सर इनू एक वाइडर परसपैक्ट दे देखने की अज लॉ एंड ऑर्डर लोड़ है। पिछले दिनों दे मैं जो दुनिया दे जिन्ह की बहुत पॉपुलैरिटी सिद्धू मूसेवाला उन्हों का बड़ा दर्दनाक कतल होया, उस तो बाद एक वैसे भी माहौल है जिहड़ा वो लॉ एंड ऑर्डर के उपर काफ़ी रेज किया गया। पर मैं सर ये कहना चाहना, यह पूछना चाहना अज तुहाडे जरिए ऑपोजिशन नू सारे नू और पूरे पंजाब नू कि की सर यह जो अज लॉ एंड ऑर्डर की मेरे सत्कारयोग वीर गल करते हैं कि यह तीन महीने के भगवंत मान जी की सरकार की देना है। सर यह वो कंडे ने जिहड़े पिछलियां सरकारां दे विजय ने, असीं तां सिर्फ और सिर्फ उन्हां नूं चुगण लगे होए आ। सर मेरे तो एक मिनट राजा जी ऐ ना करो एक बोल लैण दो बोलो। आपां हाँ जी बोलो। राजा बड़ेंगे बहुत ही सत्कारयोग स्पीकर साहब, मेरे साथी मेरे कुलीग ने चिंता जाहिर की लॉ एंड ऑर्डर की, तो असी भी थोड़े तो ये मंग कर रहे सी कि गवर्नर एड्रेस दे विच तमाम चीज़ां असी दस नहीं सकांगे लॉ एंड ऑर्डर ते की होया। पर जिस प्रकार इन्होंने हुण गल शुरू कर ली, इन्होंने कहा कि मेरे ऑपोजिशन दे साथी दसन जिहड़े चर्चित मर्डर की गल कर रहे हैं, साड़ी सरकार ने उन्हों 10 सिक्योरिटी गार्ड्स दिते गए सी। उस बंदे नू आईबी तो एक साल पहला इत्थे इनफॉर्मेशन आई कि उस बंदे नू हाईएस्ट थ्रेट हैगा, उस बंदे दी जान नू खतरा है। फिर एक महीना पहला एक शाहरुख खान का व्यक्ति जिहड़ा दिल्ली क्राइम ने पुलिस वाले ने फड़िया, उन्होंने इतलाह दित्ती मौजूदा DGP नू कि इस बंदा रैकी करके आया, इस बंदे ने सिद्धू मूसे वाले नू मारना है। पर ये कहना मैं इस करके वापस आ गया क्योंकि उरे कोले हथियारबंद बॉडीगार्ड सन जिन्हां कोले AK-47 सन, तुसीं ओ 10 चो 6 उड़ाते 4 रखे, 4 चो बिना देखे तुसीं 2 उड़ाते, और उड़ा के जेड़ा कि सीक्रेट डॉक्यूमेंट है तुसीं आपदी फेसबुक ते पाता कि अज असीं मूसे वाले की सिक्योरिटी वापस लै ली है, और शाम नूं मूसे वाले साहब का कतल हो जाता है, और फिर तुसी कदे कहने हो भी भाई ये तो बॉडी ओह लै जांदे ए सरासर ओ तुसी एक जिहड़ी लड़की नू, हालांकि फेसबुक ते कीने पाया क्यों पाया ये थानू पता है सरकार नू, उस लड़की नू डिपार्टमेंट दी नू तुसी ओनू कहदा भी ये तो एरी गलती होगी। सो ये सरासर सिद्धू मूसे वाले का कतल बच सकता सी अगर सरकार चाहती, और कांग्रेस पार्टी के राज दे विच इस तरह का कोई हल्ला नहीं होया। 90 दिनों च 70 जाना जा चुकी हैं जनाब, इसे करके थोनू असी कहने कि कृपा करके सानू लॉ एंड ऑर्डर ते एक घंटा कम से कम दुध का दुध पानी का पानी, पंजाब की जनता सानू लाइव देख रही है। एक दूजे तो ठीक है खहरा साहब ने, असी अज 18 रह गए, साड़ियां गलतियां सन बड़िया होनी है, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर ते असी तकड़े होके भावें 5 साल की मगरली सरकार सी, इस तरह के दिन ही वेखने पे जिथे मुख्यमंत्री साहब नू उप मुख्यमंत्री नू MP मैंबर ऑफ पार्लीमेंट ने परचा दर्ज कराया, सरपंचा नू असी छड़ दिओ सियासतदाना की गल, सरपंचा नू आम लोगों नू। और मेरा आड़ती है एक साडा मुक्तसर दे विच परसों उन्हू कॉल आई, उन्हें 10 लाख रुपया दे दिता है ऐसे हजारा लोग जिहड़े बेचारे, असी वो गल करनी चाहुंदे हां। सो मेरी बेनती है अगर तुसी उस दिन भी कहा कि गैंगस्टर कांग्रेस की देन है, कांग्रेस की देन है, हुण तुसी आपकी जिम्मेदारी तो भज नहीं सकते, तुसी कहो कि जे कांग्रेस ही देना मारे पे सारे दे सारे एक भी कतल नहीं होंगे आगे, ये थोड़ी जिम्मेदारी है। नॉट आफ्टर 3 months यू आर सेइंग कि दिस इज जस्ट बिकॉज ऑफ द कांग्रेस पार्टी। ठीक है अमन जी सर, मैं
आपकी जिम्मेवारी तो ना कदे पिट दिखा के भजी है ना कदे भजूगी पर सर मैं इहदे जेनेसिस दे विच मैं इहदा गर्भ किथे इह हालात अज ठीक है कि छोटे वीर मूसेवाले का कतल होया ਇਹ ਜਿਹਾ ਕਿਸੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਪਰ ਸਰ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਹਾਲਾਤ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣੇ ਕਿਉਂ ਸਰ ਅੱਜ ਤੋਂ ਡੇਢ ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਸਰ ਮੋਹਾਲੀ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਹੈੱਡਕੁਆਰਟਰਸ 'ਤੇ ਅਟੈਕ ਹੋਇਆ ਆਰ ਪੀ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸਰ ਆਰ ਪੀ ਜੀ ਰੋਕਟ ਲਾਂਚਰ ਹੈ ਔਰ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਦਾ ਕਤਲ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਜੋ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਪੇਪਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ AN-94 ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਰਸ਼ੀਅਨ ਅਸੋਲਟ ਰਾਈਫਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸਿਰਫ ਰਸ਼ੀਆ ਦੀ ਆਰਮੀ ਕੋਲ ਹੈ ਸਰ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਔਰ ਸਰ ਆਰ ਪੀ ਜੀ ਰੋਕਟ ਲਾਂਚਰ ਔਰ AN-94 ਨਾ ਸਰ ਅੱਤਵਾਦ ਦੇ ਪੀਕ ਦੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅੱਤਵਾਦੀਆਂ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ ਸਰ ਇਹ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਗੈਂਗਸਟਰਸ ਕੋਲ ਕਿੱਥੇ ਆ ਗਏ 3 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ ਓਏ ਸੁਣ ਤਾਂ ਲਓ ਯਾਰ ਸਰ 3 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਮੈਨੂਫੈਕਚਰਿੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੋਈ ਸਰ ਆਏ ਨੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਬਾਰਡਰਸ ਤੋਂ ਸਰ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਕਿਹਦੀ ਹੈ ਸੈਂਟਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ ਔਰ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਹੁਣ ਆ ਜੀ 1 ਮਿੰਟ ਯਾਰ ਸੁਣ ਤਾਂ ਲਓ ਮਾਣਯੋਗ ਮੈਂਬਰ ਸਾਹਿਬਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਸੁਣ ਤਾਂ ਲਓ ਸਰ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਔਰ ਡਿਬੇਟ ਚੱਲਣ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਚਲੋ ਵਾਟਐਵਰ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਤਾਂ ਲਓ 2 ਮਿੰਟ ਸ਼ਾਂਤੀ ਰੱਖੋ ਨਾ ਕਰੋ ਸਰ ਬੇਨਤੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਰ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇਹ ਹੋਇਆ ਬਹੁਤ ਮੰਦਭਾਗ ਹੋਇਆ ਸਰ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਸਰ ਲਾਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਸਰ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਹੁਣ ਇੱਕ ਵੀ ਕ੍ਰਾਈਮ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਉਹ ਗਲਤ ਹੈ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਉੱਠਦੇ ਹਾਂ ਉਸਦੀ ਪਰ ਸਰ ਇਹਨਾਂ 3 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਐਵਰੇਜ ਆਈ ਹੈ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ 50 ਮਰਡਰਸ ਦੀ ਆਈ ਹੈ 2021 ਦੇ ਵਿੱਚ 60 ਦੀ ਸੀਗੀ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 65 ਦੀ ਸੀਗੀ ਇਹ ਸਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਇਹ NCB ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ ਇਹ NCRB ਨੈਸ਼ਨਲ ਕ੍ਰਾਈਮ ਰਿਕਾਰਡ ਬਿਊਰੋ ਦੇ ਫਿਗਰਸ ਨੇ ਮੈਂ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਡਾਟਾ ਜੇ ਇਹ ਗਲਤ ਹੋਣ ਤਾਂ ਚੈਲੰਜ ਕਰ ਸਕਦੇ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੀ ਜੀ ਸਰ ਜੋ ਐਵਰੇਜ ਆਈ ਹੈ ਉਹ 158 ਦੀ ਹੈ 3 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 3.5 ਮਹੀਨਿਆਂ 'ਚ 50 ਦੀ ਆਈ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ 60 ਔਰ 65 ਰਹੇ ਨੇ ਸਰ NCRB ਦਾ ਰਿਕਾਰਡ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ ਸਰ 2013 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਜਾਈਏ ਸਰ ਟੋਟਲ ਮਰਡਰਸ 2013 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ 711 ਹੋਏ ਸੀਗੇ ਜਿਹੜੀ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਟੂ ਟੋਟਲ IPC ਕ੍ਰਾਈਮਸ ਹੈ ਉਹ 28.12 ਸੀਗੀ 7th ਹਾਈਐਸਟ ਇਨ ਦਾ ਕੰਟਰੀ 2013 ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਭਾਜਪਾ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਸੀਗੀ ਸਰ NCRB ਦਾ ਰਿਕਾਰਡ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਟੋਟਲ ਕ੍ਰਾਈਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ 2016 ਦੇ ਵਿੱਚ 57,739 ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਵੱਧ ਕੇ 2020 ਦੇ ਵਿੱਚ 82,875 ਹੋ ਗਿਆ ਸਰ 4 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 43.5% ਜਿਹੜਾ ਵੱਧ ਗਿਆ 5 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰ 2020 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ NDPC ਐਕਟ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸਿਸ ਨੇ ਕ੍ਰਾਈਮਸ ਨੇ ਸਰ ਪੰਜਾਬ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟੌਪ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਵੇਲੇ ਸਰ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਆ ਜਾਈਏ ਮਰਡਰਸ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕ੍ਰਾਈਮ ਰਿਕਾਰਡ ਹੈ ਸਰ ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ ਸੁਣ ਤਾਂ ਲਓ ਯਾਰ ਸਰ ਹੁਣ ਆ ਜਾ ਪਾ ਜੀਏ ਮਰਡਰਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇਕੱਲੇ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੀ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ ਸਰ 2010 ਦੇ ਵਿੱਚ 90 ਮਰਡਰ ਹੋਏ 2011 'ਚ 76 ਹੋਏ 12 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਲੇ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰ 79 ਹੋਏ 2014 'ਚ 73 ਹੋਏ 2015 'ਚ ਫਿਰ 73 ਹੋਏ 2016 'ਚ 64 ਹੋਏ 2017 'ਚ 59 ਹੋਏ 2018 ਦੇ ਵਿੱਚ 53 ਮਰਡਰਸ ਹੋਏ 2019 ਦੇ ਵਿੱਚ 56 ਮਰਡਰ ਹੋਏ ਸਰ ਜਿਹੜਾ ਸਿਟੀ ਵਾਈਜ਼ ਸ਼ੇਅਰ ਸੀ ਨਾ ਜੀ ਉਹ 5% ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ 4th ਹਾਈਏ ਸੀਗਾ ਫਰੀਦਾਬਾਦ ਆਗਰਾ ਅਤੇ ਆਸਨਸੋਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਵੇਲੇ ਦਾ ਮੈਂ ਰਿਕਾਰਡ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸਰ 2010 ਤੋਂ 2021 ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਫਿਕਰ ਦਿੱਤੇ 656 ਮਰਡਰਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਇਕੱਲੇ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਏ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਰ ਜਿਹੜੇ 2015 ਤੋਂ 2021 ਤੱਕ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਰ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਸੰਦੀਪ ਜਾਖੜ ਹਾਂਜੀ ਅਮਨ ਜੀ ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣ ਅਮਨ ਜੀ ਨੇ NCRB ਦੇ ਆਂਕੜੇ ਦਿੱਤੇ ਐਂਡ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਸੈਂਟਰਲ
एजेंसी है ते सेंटर दे आंकड़े है ते जदों सेंटर दे आंकड़े पंजाब दे स्कूल नू कहंदे वी सब तो नंबर वन स्कूल है उस टाइम आंकड़े गलत है ते जदों एनसीआरबी दे आंकड़े कहंदे कि क्राइम पहले सी गया। थैंक यू अमन अरोड़ा जी। सर इस तरह मैं दस दिना, मैं दस दिना सर ये फर्क इन्ना क्या है कि जेडे एजुकेशन वाले आंकड़े दसते हैं वो उन्होंने जो रिपोर्ट है वो इंडीकेटिव हो सकती है जेडे ये रिकॉर्ड ने एफ आई आर हो 302 दियाँ ये फर्क है। ठीक है सो प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड। अगली एक एक मिनट यार सुनो सीबीएसई की रिपोर्ट सुन लो रिपोर्ट पैरेलल डिबेट ना करो। सीबीएसई की रिपोर्ट इंडीकेटिव भी हो सकती है तो फैब्रिकेटेड भी हो सकती है। सर दूजी गल है सर हुण आईए आपां मेरे बहुत ही सत्कारयोग वड्डे वीर रंधावा साहब गल कर रहे थे कि ये भी होम मिनिस्टर भी रहे ने और डिप्टी सीएम भी रहे ने। सर हुण आईए आपां भी क्रिमिनल्स दे इन्ने हौसले वधे किवें। सर मैं कुछ क अनरिजॉल्वड केसिज ने जिहड़े 2015 तो 2021 दे विच मैं ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस में रखना चाहूँगा। सर गुरु ग्रंथ साहब जी की बेअदबी हुई अनरिजॉल्वड है। RSS लीडर जगदीश गगनेजा जी का मर्डर होया अनरिजॉल्वड है। जिहड़ा सर ये तुहानू पुछ रहे सीगे सर ये जिहड़ा एक मिनट तुहानू सवाल किया सीगा कि सब जुडिस किवें है सवाल जवाब तुहानू मैं दे रहा अनरिजॉल्वड ने ते सब जुडिस ने। सुनो हुण बरगाड़ी केस जगदीश गगनेजा जी का मर्डर सर नामधारी सैक्ट दे माता चंद कौर जी सीगे 2016 दे मर्डर होया अनरिजॉल्वड ते सब जुडिस है। सर इसे तरीके नाल मौड़ बंब ब्लास्ट होया 31/17 नूं 7 बंदे मरे हजे तक अनरिजॉल्वड है ते सब जुडिस है। इसे तरीके नाल नाभा जेल ब्रेक होया हजे तक सब जुडिस है अनट्रेस्ड है। इसे तरीके नाल ड्रग्स केसिस ने वह तो चलो आप सारे नूं पता ने विक्की मिडू खेड़ा एक मिनट विक्की मिडू खेड़ा का मर्डर होया 7 अगस्त 2021 नूं हजे तक अनरिजॉल्वड है ते सब जुडिस है। इस तो अलावा सर बुलंद हौसले गैंगस्टरां दे उह सीगे अज तां उन्हां नूं सरकार दा पंजाब सरकार दा जो मनशे ने वह देख के भजना पैंदे ने गैंगस्टर नूं 2015 दे विच सुखा अकाली दल दी सरकार वेले सुखा कालवां दा कतल होया। हाँ जी कोई भी माणयोग मैंबर जदों हाउस च आउंदा तां उन्हां ने सीधे जाणा चेयर वल नूं उन्हां दी पिट्ठ किसे हिसाब नाल नहीं होनी चाहीदी। आपां ट्रेनिंग करनी सी उहदी ट्रेनिंग दसणा सी इहनां चीज़ां सो ट्रेनिंग नहीं हो सकी सो कोई गल नहीं तुहानूं नहीं पता सी सो इह दसणा वी साडा फर्ज है। जी सर गल इह है कि हौसले इन्ने बुलंद किवें होए मैं उस इशू ते आ रहा साहब। खेरा साहब स्पीकर साहब अमन अरोड़ा जी साडे सत्कारयोग वीर ने पर मैनू पता नहीं कि उन्होंने बेंचा विच कि चुंबक ते चमक आ इधर बैठे उदो कोई सब जुडिस नहीं सीगा मौड़ ब्लास्ट आप बोलते इतने तुसी नाल ही बोलते सीगे गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबियां बोलते उदो कोई सब जुडिस नहीं सीगा उधर जाके सब जुडिस हो गया। वो जिहड़ियां फिगरां कांग्रेस के लीडर्स पहला उधर बह के पढ़ते NCR भी कोट करते सीगे फिगर्स दिस इज जस्ट फजिंग ऑफ फिगर्स दिस इज जस्ट जगलरी ऑफ वर्ड्स ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂਗਾ ਪਰ ਇਹ ਹੁਣ ਪੂਰੀ ਪਿਓਰ ਸਰਕਾਰੀ ਬੋਲੀ ਆ। ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਆ ਗਈ ਆ ਤੁਸੀਂ 3 ਮਹੀਨਿਆਂ 'ਚ ਭੁੱਲ ਗਏ ਆ ਤੁਹਾਡੀ ਨਾ ਛੋਟੇ ਵੀਰ ਇਦਾਂ ਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਿਰਫ ਉਹ ਚੇਅਰ ਨੂੰ ਐਡਰੈਸ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਉਹ ਜੋ ਆਪਾਂ ਰੀਡ ਕਰ ਰਹੀ ਆ। ਖੈਰਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਆ ਗਈ ਅਮਨ ਜੀ ਸਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਮਨ ਜੀ ਸਰ ਸ਼੍ਰੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜੀ ਅਮਨ ਜੀ ਕੰਟੀਨਿਊ ਸਰ ਮੈਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਸਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਕਿ ਨਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਭੁੱਲੇ ਆ ਤੇ ਕੱਲਾ ਮਸਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ 5 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੁਣ ਤਾਂ ਲਓ 5 ਸਾਲ ਮੈਂ ਉਹ ਕੇਸ ਦੱਸੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਅਨਰਿਜ਼ੋਲਵਡ ਤੇ ਸਬਜੈਕਟ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਸਪੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਸਰ ਇਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜੀ ਬੜੇ ਭਾਈ ਐਂ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰ ਬੋਲ ਤਾਂ ਲੈਣ ਦੇ ਯਾਰ ਐਂ ਕਰਦਾ ਸੁਣ ਤਾਂ ਸਰ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਇਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲੇ ਹੈਗੇ ਪਰ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਇਹ 'ਚ ਖਹਿਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਉੱਧਰ ਸੀਗੇ ਉਦੋਂ ਵੀ ਆਹ ਗੱਲਾਂ ਸੀਗੀਆਂ ਜਦੋਂ ਕਾਂਗਰਸ ਵਾਲੇ ਇੱਧਰ ਸੀਗੇ ਉਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਇਹ ਸੀਗੀਆਂ ਸਰ ਖਹਿਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਦਰਦ ਅਸਲ 'ਚ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਵਿਚਾਰੇ ਉੱਧਰ ਦੇ ਉੱਧਰ ਹੀ ਰਹਿ ਗਏ ਬੜੀ ਸੀਰੀਅਸ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੈ ਅਮਨ ਜੀ ਸਰ ਮੈਂ ਕਨਕਲੂਡ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਚੱਲਣ ਦਿਓ
सर चेंडा तो मैं कीते नहीं सर अमन जी सर अमन जी ने बोलन सर मैं खेरा साहब चलो खेरा साहब के है सुखपाल सिंह खेरा सर मैं बड़ा भाई के है सुखपाल सिंह खेरा देखो गल है नाम लिया इन्होंने नाम लिया वा यस यस हां बोलो देखो स्पीकर साहब मैं अमन छोटे वीर इधर गल सुन मैं पिछले 25-30 साल दा पंजाब लई निरंतर लड़ रहा स्पीकर साहब मजाक करना गल एक होर हुंदी आ युवापा वर्गे काले कानून तुसी भी इत्थे ही सीगे इत्थे पिछली सरकार ने और उस तो पिछली सरकार ने इनडिस्क्रिमिनेटली यूज किए बहुत नौजवानों नू युवापा दे तहत जेडे अपना अपने वकील भी खड़ा नहीं कर सकते स्पीकर साहब असी उन्हां दी लड़ाई लड़ी मैं पंजाब दे जिहड़ा खेती अंदोलन होया दिल्ली में नवरीत डिबडिबा मारिया गया सी रुद्रपुर का मेरा कोई लेना देना सी उत्थे मैं इलेक्शन नहीं लड़नी जा के ठीक है एक मिनट देखो गल है किसी का किसी की गल कहने तो पहला अंदर झाक मारो लैंग्वेज पार्लीमेंटरी लैंग्वेज वरती जाए थुकदा वर्ड रिकॉर्ड शामिल ला किया जाए मानयोग मैंबर साहबान हाउस की मर्यादा बना के रखने की बेनती करता है ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਆਪਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਭੇਜਿਆ ਲੈਵਲ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਆਪਾਂ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਨਾ ਵਰਤੀਏ ਅਮਨ ਅਰੋੜਾ ਜੀ ਸਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਂਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਤੇ ਆਓ ਮੈਂ ਸਰ ਜਵਾਬ ਦੇ ਲਾਂਗੇ ਛੱਡ ਦਈਏ ਨਹੀਂ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਛੱਡ ਦਈਏ ਛੱਡਤਾ ਜੀ ਛੱਡਤਾ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦਿਨ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਨ 'ਚ ਜਵਾਬ ਦੇ ਜੂੰਗਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਪਰ ਜਵਾਬ ਜ਼ਰੂਰ ਦਊਂਗਾ ਸਰ ਗੱਲ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਂ ਇਹ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਆਮਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲਿਖਤੀ ਤਾਂ ਕੀ ਆ ਤਾਂ ਕਾਲੀ ਵਾਲ ਖੜਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਕੰਨ 'ਚ ਦੱਸ ਕੇ ਜਾਊਂਗਾ ਅਮਨ ਅਰੋੜਾ ਜੀ ਸਰ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕੇਅਰ ਨੂੰ ਐਡਰੈਸ ਕਰੋ ਸਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਲਾਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਦੀ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਜੈਨੇਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਗਰਭ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਥੋਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਉਹ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜੀ ਜੇ ਮੈਂ ਗਲਤ ਹਾਂ ਜੇ ਮੈਂ ਫੈਕਚੁਅਲੀ ਰੋਂਗ ਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਟੋਕੋ ਤੇ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਮਾਨਯੋਗ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਨਾਲ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਰੋਕੋ ਮੈਨੂੰ ਟੋਕੋ ਪਰ ਜੇ ਮੈਂ ਫੈਕਚੁਅਲੀ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਆ ਤਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਲੈਟ ਮੀ ਕੰਪਲੀਟ ਹੁਣ ਸਰ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇੰਨਾ ਗੈਂਗਸਟਰਸ ਦੇ ਹੌਸਲੇ ਨੇ ਬੁਲੰਦ ਕਿਵੇਂ ਹੋਏ ਸਰ ਇਹ ਉਦੋਂ ਹੋਏ ਜਦੋਂ ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਦੇ ਇੱਜ਼ਤ ਨੂੰ ਹੱਥ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਇੱਕ ਸਿਪਾਹੀ ਇੱਕ ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀ ਫਾਦਰ ਨੂੰ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰੀਆਂ ਗਈਆਂ ਉਹਦੀ ਛਾਤੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪੈਰ ਰੱਖ ਕੇ ਨਾਰੇ ਵੀ ਲਾਏ ਗਏ ਅਤੇ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਬਣਾਈ ਗਈ ਸਰ ਇਹ ਉਦੋਂ ਹੋਈਆਂ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਮਿਲੇ ਸੁੱਖਾਂ ਕਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਗੁਆਂਢੀ ਨੇ ਜੀ ਸੁੱਖਾਂ ਕਾਲਵਾਂ ਪੁਲਿਸ ਕਸਟਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਰੇ ਗਏ ਔਰ ਸਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਰਾਜਾ ਜੀ ਸਰ ਇੱਕ ਮੈਂ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਇੰਟਰਪਟ ਨਾ ਕਰੋ ਕਾਈਂਡਲੀ ਇੰਟਰਪਟ ਨਾ ਕਰੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰ ਦਿਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੱਧ ਟਾਈਮ ਮਿਲੇਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿੱਸੇ ਦਾ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਯੂ ਵਿਲ ਗੈਟ ਯੋਰ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਮਿਲੇਗਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣ ਦੇ ਯਾਰ ਕਿੰਨਾ ਬੋਲੂ ਉਦੋਂ ਬੁਲੰਦ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਸਰ 2000 ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਨਰਿਜ਼ੋਲਵਡ ਕੇਸ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਅਨਰਿਜ਼ੋਲਵਡ ਸਬਜੈਕਟਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਸਰ ਹਾਈਐਸਟ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ 44.7 ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਵੇਲੇ ਦੇ ਸਰ ਹੋਰ ਇੱਕ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਰੰਧਾਵਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਮਤਲਬ ਦੀ ਹੈ ਸਰ ਮੇਰੇ ਵੱਡੇ ਵੀਰ ਰੰਧਾਵਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਐਡਰੈਸ ਕਰੋ ਜੀ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀ ਕਰ ਰਹੇ ਜੀ ਮਤਲਬ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈ ਸਰ ਰੌਲਾ ਪਿਆ ਕਿ ਇੰਨੇ ਉਹ ਕ੍ਰਾਈਮਸ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਸਰ ਅਨਰਿਜ਼ੋਲਵਡ ਪਤਾ ਕੇਸਿਸ ਕਿਵੇਂ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ ਅਨਟ੍ਰੇਸਡ ਕਿਵੇਂ ਰਹੇ ਨੇ ਸਰ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪੈਟਰੋਨੇਜ ਰਹੀ ਹੈ ਅੱਜ ਤੱਕ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਹੈਗੀ ਮੈਂ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਰ ਰੰਧਾਵਾ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਵੱਡੇ ਭਰਾ ਨੇ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਹੈ ਸਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ
21 अक्टूबर 2021 दी जिदे विच इन्हां ने पीएपी पंजाब आर्म्ड पुलिस दे फंक्शन दे विच कहा कि मौड़ बम ब्लास्ट दी इन्वेस्टिगेशन नू प्रोब नू साडे मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने इंस्टॉल किया सीगा। इन्हां दी ऑन रिकॉर्ड स्टेटमेंट है सर। सर मैं पुछना चाहुंदा जदों सर जदों सियासी लोग आ कुछ करनगे सर सत्त बंदे बने सी मौड़ दे विच जो सियासी लोगों वालों आ कुछ होगा चाहे वह इधर ने चाहे उधर ने तो सर गैंगस्टर क्यों ना पैदा होंगे जी क्यों ना पैदा होंगे। सर मेरी तो हथ बन के बेनती है डिस्कशन रखो जिन्या मर्जी लॉ एंड ऑर्डर से रखो किसी गल की परवाह नहीं हैगी कली कली गल का जवाब देवे पर सर पर सिर्फ और सिर्फ आ दो तीन महीनों का दे अपन सारिया कारगुजारियां अपन सारे सारिया जो माल इंटेंशन के माल फंक्शन ने वो तुम साढ़े गल पा के तुम कहो कि पाक साफ निकल जाओगे ए नहीं असं निकल देना है मैं वादा करता ए नहीं असं निकल देना है। सो मेरी तो हत बन के बेनती है सर सर मेरी तो हत बन के बेनती है कि मेरी तो हत बन के बेनती है कि प्रोडक्टिव पॉजिटिव कंस्ट्रक्टिव जिनी मर्जी गल करो जिन्हें मैं फिर दोबारा तुम्हें ऑन रिकॉर्ड कह रहा जिन्हें इशूज मैं कहे ने तुम फैक्चुअली यू प्रूव अस रोंग दैन वी आर लाइबल। सर मेरी हथ बन के बेनती है कि पिछले तिना महीनों के नो डाउट मैं नहीं कहता है कि जी असी तिना महीनों के असी सारा कुछ करता सर तीन महीनों के किसी ने मोटर वाला कोठा पाना हो ना वो नहीं पैंता है तीन महीने तक नवी वि कुड़ी ना ए नहीं पता लगता है घर के पांडा टिंडा किड़े पास रखना तो किड़े पास धरना है तो तीन महीने पर एक माण है सर छिक ठोक के कहना कि जो तिना महीनों के आम आदमी पार्टी की और भगवंत मान की सरकार ने करता वो 17 साल तो लोग उड़ीक रहे थे 17 साल तो। सो इस करके मैनू गवर्नर एड्रेस से बोलन दे समा देने दे उपर बहुत बहुत धन्यवाद तो मैं गवर्नर एड्रेस दे नू और पंजाब सरकार के कामों की 1000% मैं प्रोड़ता करदा बहुत बहुत धन्यवाद जी। ऑफ द रिकॉर्ड एक अनाउंसमेंट है जी। मैं समूह मैंबर साहबान सूचित करना चाहता हाँ कि अज की बैठक समाप्त होने तो बाद सारे माणयोग मैंबर साहबान विधानसभा की कार्रवाई न संबंधित दस्तावेज दिते जाएंगे जिमें कि रूल द प्रोसीजर हैंडबुक फॉर मैंबरस चेयर वालों दिए गए फैसले संबंधी किताबा ये एक सूटकेस के दिए जाएंगे काइंडली सारे लैके जाना और यह समान मैंबरस गेट तो प्राप्त करने की खेचल करनी। मैं आस से उम्मीद है कि तुसी इस वडमुले